हाय फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ अपनी फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, किसी भी कंपनी की वॉशिंग मशीन फुली ऑटोमेटिक की लाइफ को इंक्रीज कैसे करें। मैं सिंपल से 5 स्टेप बताऊँगा जो आप इजीली फॉलोअप करेंगे तो आपकी मशीन की लाइफ डेफिनेटली, अगर नॉर्मली 10 ईयर चल रही है तो 15 to 20 ईयर आराम से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट एंड फाइनल, जहाँ भी आप फुली ऑटोमेटिक मशीन को प्लेस कर रहे हैं वो एरिया पूरा का पूरा ड्राई होना जरूरी है। ये पूरा का पूरा एरिया ड्राई होना जरूरी है। अगर इस एरिया में मॉइस्चर क्रिएट होगा, पानी रुकेगा, तो स्मॉल कॉकरोच मशीन के अंदर स्मॉल होल में एंटर कर जाएंगे। उसका रिजल्ट क्या निकलेगा? स्पार्किंग करेगा एंड इलेक्ट्रिक फॉल्ट आ जाएगा मशीन में। सिंपल। सेकंड, आपकी मशीन का लेवल आप ये एडजस्टेबल हर मशीन में दिए होते हैं, इसको रिमूव करके आपको एडजस्टेबल कर सकते हैं। अगर आपकी मशीन में हल्की सी भी वाइब्रेशन होगी तो कंपोनेंट की लाइफ डिक्रीज हो जाएगी, जिससे आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। आप जब भी मशीन को प्लेस करें आप अच्छे से उसको बैलेंसिंग कर लें प्लेस के अकॉर्डिंग। पॉज करें। एंड आफ्टर दैट ये टैप कनेक्टिविटी में लगे रहते हैं अडेप्टर। मोस्टली होता क्या है, हम मशीन का टाइम सेट करते हैं या आपकी मशीन में टाइम 15 मिनट्स लगा हुआ है। कई बार टाइम 15 मिनट्स का ओवर होने के बाद 1 से 1.5 घंटे मशीन कंटिन्यू चलती है। उसका सबसे बड़ा रीज़न होता है ये इनलेट में लगा रहेगा, इसको नॉर्मल निकाल लो और बिल्कुल इजी तरीके से क्लीन करना है इस फिल्टर को। बेसिकली ये ब्लॉक हो जाता है हल्की फुल्की डस्ट के कारण। इसको रिमूव करो, ये स्मॉल फिल्टर होता है इसमें, इसको निकाल के ब्रश से वॉश करो एंड इजीली लगा दो। इसके बाद लॉक करो एंड फिटेड। आफ्टर दैट एक स्मॉल फिल्टर और होता है, आपने कभी भी मेजरली इसको गौर से नहीं देखा होगा। अब इसको रिमूव करें, ये स्मॉल फिल्टर होता है, इसको इजीली साफ करें ब्रश लेके। जो भी डस्ट होगा वो क्लियर हो जाएगा, जिससे वाटर का फ्लो परमानेंट बना रहेगा, मशीन की लाइफ भी इंक्रीज रहेगी और टाइम डिले नहीं होगा। सबसे बेस्ट ऑप्शन। एक फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जब हम यूज़ करते हैं, बेसिकली होता क्या है, वॉशिंग होती है, हल्की हल्की डस्ट पार्टिकल बॉटम में जाके चिपक जाते हैं, बहुत हैवी डर्ट कर देते हैं, कई बार बैड स्मेल भी आती है। उससे क्या है, मॉइस्चर क्रिएट होता है, मशीनों के कंपोनेंट में बैड स्मेल आती है, लाइफ डिक्रीज हो जाती है। सबसे बेस्ट ऑप्शन है, किसी भी मशीन को यूज़ करेंगे फुली ऑटोमेटिक को, आफ्टर 6 या 5 मंथ के बाद एक पाउडर मार्केट में इजीली मिल जाएगा आपको, डी स्केल बोलते हैं। वो फ्रंट लोडिंग एंड टॉप लोडिंग दोनों में काम आता है। उस पाउडर को बाय डिफ़ॉल्ट आप मैनुअल डाल के किसी भी प्रोग्राम को बाय डिफ़ॉल्ट लगा के वो स्टार्ट करना होता है। जितनी भी डस्टिंग है मशीन पूरी डी स्केल हो जाएगी, बैड स्मेल नहीं आएगी, कंपोनेंट्स की लाइफ इंक्रीज रहेगी आपकी हमेशा। पोज करो। ये दिखाइए, मोस्टली देखा गया है जब हम वॉशिंग मशीन अपनी यूज़ करते हैं तो बाथरूम में स्पेस का इश्यू देखा गया है। हम क्या करते हैं, परमानेंट फिटिंग होती है, ये मार्केट में गाइड करते हैं कस्टमर्स को कि ये परमानेंट फिक्स रहेगी एक जगह। अब ऐसा कुछ इश्यू है नहीं। अगर आपके बाथरूम में स्पेस का इश्यू है तो आपको मशीन वहाँ पे यूज़ करनी है। एंड आफ्टर दैट आपको अगर ये टैप यूज़ करना है, ये टैप में लगा रहेगा, जब आप इसको ऑन करेंगे तो पानी यहाँ से फ्लो करेगा, सो दैट ये परमानेंट आप यूज़ करो। मशीन जहाँ पे ड्राई प्लेस लग रहा है आपको, मशीन जाके वहाँ पे लगा दो। एंड आफ्टर दैट जब भी यूज़ करना है आप लेके आओ और इसको प्लग कर लो। सिंपल। ये 5 स्टेप आप याद रखेंगे तो श्योर दोस्तों आपकी मशीन की लाइफ 100% इंक्रीज होगी एंड आप खुश रहेंगे।